फजर से कुछ पहले का वक्त था। फिजा में खामोशी थी और मस्जिद के सहन में हल्की सी रोशनी फैल रही थी। अहमद मौलाना रूमी के साथ बैठा था। दिल में इबादत का ज़ौक़ भी था और ये ख्वाहिश भी कि वो अल्लाह के करीब हो जाए। निकला तुझे हर जगह। इसी लम्हे एक शख्स मस्जिद में दाखिल हुआ। उसकी पेशानी पर सजदों का निशान नुमाया था। वो बाआवाज़े बुलंद तस्बीह पढ़ रहा था, जैसे चाहता हो कि सब उसे देखें। नमाज के बाद उसने फ़ख्र से कहा, मैं रातों को जागता हूँ, दिन को रोज़ा रखता हूँ, मुझ जैसा इबादत गुजार कहाँ होगा। अहमद ने उसकी बात सुनी तो दिल में अजीब सी उलझन महसूस की। वो मौलाना रूमी की तरफ मुतवज्जे हुआ, मगर मौलाना रूमी खामोश रहे। थोड़ी ही दूर एक बूढ़ी औरत बैठी थी। उसके कपड़े सादा थे, आंखें नम और होंठों पर धीमी सी दुआ। न वो किसी को देख रही थी, न किसी को सुनाना चाहती थी, बस रब से फरियाद कर रही थी। अचानक अहमद ने देखा कि उस औरत के दिल में एक नर्म रोशन सी रोशनी उतर रही है, जैसे सुकून की चादर। मगर फख्र से इबादत करने वाले शख्स के गिर्द अंधेरा ही रहा। अहमद हैरान हो गया। उसने आहिस्ता से पूछा, हजरत, वो शख्स तो बहुत इबादत गुजार है, फिर उसकी दिल में रोशनी क्यों नहीं उतरी? अहमद, इबादत जब फख्र और अना के साथ हो तो वो बंदगी नहीं रहती, नुमाइश बन जाती है। जहां अना हो, अल्लाह वहां नहीं रहता। अना इंसान को खुद से भर देती है, और जो खुद से भरा हो उसमें रब के लिए जगह कहां। इश्क का रास्ता खाली होने से शुरू होता है। अहमद ने उस वक्त महसूस किया कि बूढ़ी औरत की खामोश दुआ फिजा में बुलंद हो रही है और वो फख्र वाला शख्स अपने ही साये में कैद है। अहमद की आंखें झुक गईं। उसने दिल ही दिल में कहा, या अल्लाह, मुझे इबादत गुजार बना दे, मगर अना न देना। मौलाना रूमी ने आखिरी बात कही जो अहमद के दिल में नक्श हो गई। याद रखो अहमद, इश्क वहां उतरता है जहां मैं नहीं रहती। अहमद को समझ आ गया कि इश्क की राह में सबसे पहला बुत अना ही होता है, और जब तक ये बुत न टूटे रब का जलवा जाहिर नहीं होता। मैं ढूंढने निकला तुझे हर जगह। लिपटी हुई थी मुझसे मेरी आना। सजदों में भी खुद था, लफ्जों में भी खुद था। मैं बेखबर नाना से भरा राह ढूंढता तुझे हर जगह। इश्क की राह में सबसे पहला बूटना ही होता है। जब तक ये बूट न टूटे रब का जलवा कहाँ होता है। मैं ढूंढने निकला तुझे जगह। लिपटी हुई थी मुझसे मेरी आना। इश्क की राह में सबसे पहला बूटना ही होता है। जब तक ये बूट न टूटे रब का जलवा कहाँ होता है। अब ना मैं हूँ ना मेरी सदा, बस तू ही तू हर समतया।